रिचार्ज मैनर। सर्दियां शुरू होने वाली हैं, सितंबर खत्म होने को है, अक्टूबर नवंबर से सर्दी शुरू होने लगती है और सबसे कॉमन प्रॉब्लम जो होती है वो बच्चों की सर्दी जुकाम खांसी की शिकायत हो जाती है। बड़ों को भी हो जाती है और बच्चों को तो बहुत ही ज्यादा हो जाती है। बार बार उनको डॉक्टर के पास ले जाना भी नहीं सही रहता है और ऐसा कुछ मिल जाए जो हमारे किचन में हमारे घर में हो, जिससे कि उनको अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम हो तो उसको हम खुद से सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं आपको पहले ये बताना चाहती हूँ, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, ना ही मैं कोई दवा बताने जा रही हूँ आपको। मैं एक सादा सा घरेलू नुस्खा आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जो मैं और मेरी फैमिली बहुत सालों से इस्तेमाल करते आ रहे हैं। मैं अपने बेटे को भी यही देती हूँ जब भी वो कभी उसको सर्दी या जुकाम होता है, खांसी होती है। हस्बैंड को भी देती हूँ और मुझे भी जब भी दिक्कत होती है तो मैं भी इसका यूज करती हूँ। और ये 90% तो हमें फायदा करता ही करता है। अगर आप इस नुस्खे को जैसे आपका सर्दी जुकाम खांसी स्टार्ट हो रहा है, फर्स्ट डे से लेना शुरू कर देते हैं तो आपको फर्क दूसरे दिन ही नजर आ जाएगा कि हाँ, हमारे प्रॉब्लम में थोड़ा सा फर्क पड़ा है। और फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं फर्क पड़ रहा है तो आप प्लीज डॉक्टर को दिखाइए, इसके भरोसे मत बैठिएगा। लेकिन अगर आप स्टार्टिंग से यूज करते हैं तो मुझे जहां तक यकीन है कि डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसको आप बनाकर रख सकते हैं सर्दी में सुबह शाम। जब अब ज्यादा बढ़ जाता है तो आप सुबह शाम इसको दे दीजिए बच्चों को या बड़ों को। और बट छोटे बच्चों को छोटे चम्मच से दे दीजिए, बड़े लोगों को थोड़ा साइज बड़ा चम्मच ले लीजिए। और आप भी इसको इस्तेमाल करिएगा। अगर आपको इनमें से किसी चीज से कोई एलर्जी नहीं है तो आप प्लीज इस बात को चेक कर लीजिएगा कि इसमें जो भी चीजें मैं डाल रही हूं उनमें से किसी भी चीज से आपको एलर्जी ना हो, उसके बाद ही आप इसका यूज करिएगा। तो देख लेते हैं कि हमें इसके लिए किन किन इंग्रेडिएंट्स की जरूरत पड़ेगी। तो ये काढ़ा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है करीब 3 इंच का टुकड़ा अदरक का और इसको धो के साफ़ कर लिया है। और 2 इंच का टुकड़ा मैंने लिया है, ये कच्ची हल्दी है। अगर आपको कच्ची हल्दी ना मिले तो आप आधा छोटा चम्मच पाउडर हल्दी भी ले सकते हैं। अजवाइन, दालचीनी, लौंग, और ये अंदाजे से लेनी है एक या 1.5 इंच का टुकड़ा दालचीनी का। और ये 6 से 7 लौंग हैं, 15 से 20 दाने काली मिर्च के हैं। और ये जो मैंने तोड़ के रखी है तुलसी के पत्ते, तो ये गुच्छा सा है, तो ये मैंने करीब 5 गुच्छे लिए हैं इतने बड़े साइज़ के। और साथ में मुझे चाहिए शहद। तो जिसको डायबिटीज़ हो वो शहद का यूज़ नहीं करे, वरना वो नुकसान कर सकता है। तो अब ये छोटा वाला जार लेके इसके अंदर हम अदरक के ऐसे छोटे छोटे पीस काट लेंगे। और साथ ही जो है जो कच्ची हल्दी ली है इसको भी डाल देंगे। कच्ची हल्दी ज़्यादा फ़ायदा करती है क्योंकि ये मतलब फ्रेश होती है और कोई मिलावट नहीं होती इसके अंदर। फिर भी अगर आपको ना मिले तो आप पाउडर वाली हल्दी आधा चम्मच यूज़ कर लीजिए। तो ये करीब 1.5 इंच का टुकड़ा दालचीनी का, 6 से 7 लौंग ले ली मैंने, 15 से 20 दाने काली मिर्च के और आधा छोटा चम्मच अजवाइन का डाल रही हूँ मैं। साथ ही में मैं 5 गुच्छे तुलसी के पत्ते के ले रही हूँ। अब इन सब चीज़ों को पीसना है और बिना पानी के पीसना है, हमें इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। थोड़ा थोड़ा चलाकर मिक्सर को चलाकर और फिर इसको खोल दें ढक्कन और हाथ से या चम्मच से इसको मिक्स कर दें वापस। जो बड़े वाले पीस हैं वो नीचे चले जाएं और जिससे कि ये आसानी से पीस सके। तो आपको 3 से 4 बार का टाइम लग सकता है इसको पीसने के लिए। तो इस तरीके से चला चला कर बार बार और इसको पीस लीजिए और पानी बिल्कुल मत यूज़ करिए। तो ये देखिए, ये चला चला कर जब आप पीस लेंगे तो ये इस तरीके से पूरा फाइन पिस जाएगा। अब हमें इसको छानना है, तो इसके लिए एक स्टील का स्ट्रेनर लेंगे जिससे कि आसानी होती है छानने में। तो इसके अंदर निकाल लेंगे ये जो हमने पीस के रखा है मिक्सचर, और उसके बाद ऐसे चम्मच से दबा दबा कर इसका सारा रस निकाल लेंगे। छोटे बच्चों को आप ये 2 बार से ज़्यादा नहीं दें क्योंकि इसमें ज़्यादातर गर्म चीज़ें होती हैं जो कई बार अगर ज़्यादा अमाउंट में पेट में चली जाएं तो वो नुकसान भी कर सकती हैं, पेट लूज़ हो सकता है बच्चे का। तो आप 2 से ज़्यादा बार इसको मत दीजिए। और ये जो बचा हुआ है इसका पल्प, इसको जो है फेंकना नहीं है, इसको आप चाय में डालकर यूज़ कर लीजिए, तो ये भी उतना ही फ़ायदा करता है। अब इसके अंदर हम शहद डालेंगे। तो यहाँ पर मैं 5 चम्मच जो खाने का चम्मच होता है वो शहद का यूज़ कर रही हूँ। और इसको डालने के बाद अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लीजिए
और आप इसको बनाकर फ्रिज के अंदर रख सकते हैं। ये 3 से 4 दिन आराम से चल जाता है। जब आपको किसी को ये काढ़ा देना है तो उसके आधा घंटा पहले फ्रिज से बाहर निकाल कर रख दीजिए और नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाए फिर इसका यूज़ कर लीजिए और वापस फ्रिज में रख दीजिए। और जब भी इसका यूज़ करें इसको हल्का सा नीचे चला लें क्योंकि इसका अर्क थोड़ा सा बैठ जाता है नीचे कटोरी में। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको फ़ायदा होता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।